ये देखो ना क्या हो गया है। वो कह गया आप काटे हैं तब ना हुआ है। ये दादा पहनते थे, हाँ तो इसको चप्पल बनाया गया है। फिर इसको पापा पहने, अब हमको दे दिए पहनने के लिए। पे काट दिए। ये जैसा ये है वैसा नहीं हो जाएगा पहले जैसा? रोटी तोड़ के रोटी फिर बनाया जा सकता है। तब क्या किया जाए इसका? फेंक दीजिए।